ओ नो, ओ नो नो, ये तो बेबी है। ओ, ये तो बेबी की मम्मा है। ओ, बेबी को कौन घेर रखा है? ओ, ये तो बाघ है। ओहो, ये क्या है? ओ, ये तो बब्बर शेर है, देखो कितना खतरनाक है, बेबी को घेर के रखा है। ओहो, बेबी कितना जोर से रो रहा है, देखो। ओ, चलो हम मदद लेके आते हैं। वाह, देखो ये तो हल्क है। ओ, ये तो सुपर बाइक में घूम रहा है, बहुत बढ़िया। ओ, ये क्या है? ये तो एलिफेंट है, बाजा बजा रहा है। ओ वाह। हेलो हल्क भैया, हमें आपका ये ग्रीन कलर का गन चाहिए। हाँ ठीक है, लेके जाओ। हाँ हाँ ठीक है, हम कुछ देर में आपको ये गन वापस कर देंगे। ठीक है। ओ वाह, देखो कितना बढ़िया गन है। देखो हम गन लेके आए हैं। चलो ये बाघ को उड़ाते हैं। ओ, चलो इस बब्बर से उड़ाते हैं। ओ, चलो ये गन को हम वापस करके आते हैं। ये लो हल्क भाई साहब, आपका गन। हाँ ठीक है, यही रख दो। ओके, थैंक यू। ओ देखो, बेबी कितना खुश है, वाह। बेबी खुश तो मम्मा खुश। ओ नो नो, ये बेबी क्यों रो रहा है? इसे क्या हुआ है? ओ, ओ नो, ये क्या है? ओ, ये तो बहुत बड़ा सांप है, देखो। ओ हो, देखो ये बहुत गुस्से में है। ओ अच्छा, बेबी इसलिए रो रहा है, देखो बेबी डर रहा है इसको देख के। कितना बड़ा सांप है, देखो बहुत गुस्से में है ये तो। अरे अरे, बेबी के पास क्यों डांस कर रहा है, देखो। अरे अरे, ओ नो, चलो हम कहीं से मदद लेके आते हैं इसके लिए। ओ हल्क भाई साहब, हमें आपकी मदद की जरूरत है। अच्छा ठीक है, चलो। चलो चलो चलो। ओ देखो हल्क भाई साहब आ गए। ओ देखो, ओ हो, ये आ गए हल्क भाई साहब। ओ, बेबी खुश हो गई, देखो हल्क को देख के। हमारी मदद करो, देखो। टुश टुश टुश। ओ देखो, हल्क और सांप के बीच लड़ाई हो रही है, देखो। टुश टुश। ओ, ये देखो हल्क भाई साहब ने सांप को अपने पैरों में फंसा लिया। चलो चलो, इसे बाहर लेके आते हैं। ये देखो, ये टुश। ओ देखो, इसे फेंक दिए हल्क भाई साहब। ओ वाह, ये तो जा रहा है, बहुत बढ़िया, देखो। ओ, बहुत गुस्से में है ये। चलो चलो, इसे जाने दो। आ जाओ आप अपनी जगह पे। थैंक यू हल्क भाई साहब। ओह वाह, देखो हल्क बाइक में अपने फिर से बैठ गया। चलो हम बेबी को उसकी मम्मा के पास लेके चलते हैं। ये बेबी, आ जाओ तुम अपनी मम्मा के पास। वाह देखो, बहुत बढ़िया। चलो चलो, आप यहाँ पे रुक जाओ, देखो अपने भाई लोग को देखो कैसे बैठे हैं, बहुत बढ़िया। ओह, बेबी का बकेट कहाँ है? चलो बेबी का बकेट लेके आते हैं। ओह, ये रहा, देखो बेबी का बकेट। चलो चलो, इसे लेके चलते हैं। ओह बेबी, आप अपने बकेट पे बैठ जाओ, आ जाओ। चलो चलो, जल्दी से बकेट पे बैठ जाओ, बहुत बढ़िया। चलो चलो, देखो बेबी अपने बकेट पे बैठ गया। ओह, ये बेबी लोग क्यों रोने लगा? अच्छा, इन लोगों को भी कुछ चाहिए, चलो इन लोगों के लिए कुछ लेके आते हैं। ओह वाह, ये क्या है? ओह, ये तो बेबी का खिलौना है, बहुत बढ़िया। चलो चलो, इसे बेबी को देते हैं। ये लो बेबी, आपका खिलौना। अरे ये बाघ यहाँ पे क्या कर रहे हैं? चलो चलो, इसे भगाओ, चलो फूटो यहाँ से, चलो। ओह वाह, ये क्या है? ओ, ये तो पिचकारी है। ओह, चलो इसे बेबी को देते हैं। ये लो बेबी, आप होली खेलो इससे, बहुत बढ़िया। ओह वाह, ये क्या है? ओह, ये तो बेबी की मम्मा का पर्स है। चलो इसे बेबी की मम्मा को देते हैं। ये लो बेबी की मम्मा, आपका पर्स। ओह देखो, ये क्या है? वाह, ये तो भी पिचकारी है, देखो। ओह, चलो चलो, इसे भी देते हैं। ये लो बेबी, आप होली खेलो इससे, बहुत बढ़िया। चलो चलो। ओह वाह, ये क्या है? ओह, ये भी तो बेबी का खिलौना है। चलो चलो, इसे भी देते हैं। ये लो आपका खिलौना। ओह वाह, ये क्या है? ये तो बेबी का सीटी है। चलो चलो, इसे बेबी को देते हैं। ये लो बेबी, आप सीटी बजा के दिखाओ हमें। ओह, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। चलो चलो, इसे रखते हैं यहाँ। ओह वाह, ये तो बैट्समैन है। अरे ये कहाँ जा रहा है? चलो चलो देखते हैं। ओ देखो, ये तो उड़ता है, वाह बहुत बढ़िया। अरे ये कहाँ जा रहा है बैट्समैन? ओ रुको रुको, ओ नो नो, ये क्या है? ओ, ये तो ट्रैक्टर और ऑटो रिक्शा के बीच में लड़ाई हो गया है। देखो, ट्रैक्टर ने ऑटो को उड़ा दिया। कैसे करते हो? चलो चलो, तुम पीछे हो जाओ ऑटो वाले भाई साहब। चलो चलो, तुम यहाँ से फूटो, चलो, बहुत गंदे हो। वो देखो, ये तो ट्रैक्टर है। चलो चलो, तुम भी यहाँ से फूटो, चलो चलो फूटो। ओ चलो बैट्समैन, तुम उड़ जाओ। ओ वाह, ये क्या है? ये तो डम्फर है। चलो चलो, अरे इसमें क्या है? इसमें तो बैटरिया है। चलो आप इस डम्फर पे बैठ जाओ, चलो इस पे बैठ के चलो। ये देखो, गाड़ी चलने लगी। चलो चलो चलो। ओ रुको रुको रुको, ये क्या है? ये तो पटरिया, देखो पटरिया है। चलो बैट्समैन, चलो तुम उड़ जाओ फिर से। ओ वाह, देखो बैट्समैन, अरे तुम यहाँ रुक जाओ, यहाँ पे वेट करो। ओ वाह, देखो ये तो ट्रेन है, बहुत बढ़िया। ओ वाह, ये क्या है? वो देखो, ये तो बुलेट ट्रेन है, वाओ। ओहो, बुलेट ट्रेन के बगल में क्या है? ओ नो नो, ये तो बाघ है।
ओ बाघ के सामने क्या है? आयरन मैन। वाओ बहुत बढ़िया। चलो चलो ये बुलेट ट्रेन को स्टार्ट करते हैं हम। आ जाओ स्टार्ट हो जाओ तुम ऐसे। चलो चलो ये देखो बुलेट ट्रेन स्टार्ट हो गया। बहुत बढ़िया। देखो देखो कितना मस्त चलता है ये ट्रेन। वाओ ओ देखो पटरिया के आसपास कितना सारा जंगली जानवर है। ओ नो नो देखो। ओ ये तो बब्बर शेर भी यही पास है। देखो देखो वाह देखो दोनों ट्रेन स्टार्ट हो गया। ओ देखो ये तो डीजल इंजन है। वाह बहुत बढ़िया। देखो देखो कितना स्पीड चल रहा है। ओ ये जंगली जानवर बीच में क्या कर रहा है? ओ नो ओ नो ये क्या हो रहा है? देखो देखो रुको रुको ये बाघ कहाँ जा रहा है? अरे अरे रुको रुको रुको। ओ तुम पटरिया के बीच में क्यों आ गए? ओ देखो बुलेट ट्रेन ने बाघ को ठोक दिया। देखो ओ नो चलो चलो तुम साइड हटो। चलो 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 पीछे हटो। ओ नो चलो। देखो जंगल में कैसे ट्रेन चल रहा है। वाओ ओ चलो बैट्समैन यहाँ से चलते हैं। ओ देखो जूम बैट्समैन उड़ने लगा। वाओ चलो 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 चलो। ओ नो नो ये क्या है? ओ ये तो प्लेन क्रैश हो गया है। ओ बैट्समैन चलो इस हेलीकॉप्टर को उठाने में मेरी मदद करो। ओ वाह देखो बैट्समैन ने इस हेलीकॉप्टर को उठाने में मदद कर रहा है। वाह बहुत बढ़िया। चलो चलो इसे उठाओ। ओहो देखो बैट्समैन ने हेलीकॉप्टर को उड़ा दिया। वाह बहुत बढ़िया। ओ वाह चलो बैट्समैन आगे की ओर चलते हैं। ज़ूम। ओ नो नो रुको ये क्या हुआ है? देखो ओ नो ये टैंकर ने तो जेसीबी को उड़ा दिया। देखो ओ नो कैसे करते हो? धीरे गाड़ी चलाया करो तुम लोग। चलो चलो बैट्समैन हमारी मदद करो। चलो हटाओ इसे। देखो ओ वाह बैट्समैन ने टैंकर को उठा दिया। बहुत बढ़िया। चलो चलो फुटो तुम। चलो चलो यहाँ से चलो लेके जाओ। ओ चलो चलो बैट्समैन हमारी मदद करो जेसीबी उठाने में। वाह देखो बैट्समैन जेसीबी उठाने में मदद कर रहा है। चलो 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 इसे फिट कर दो। वाह देखो बैट्समैन की मदद से जेसीबी हमारी बन गई। चलो बहुत बढ़िया। चलो बैट्समैन चलो चलते हैं। ज़ूम। ओ वाह देखो रुको रुको ये क्या है? ओ ट्रैक्टर। वाह ट्रैक्टर किसे लेके जा रहा है? वाह ये तो छोटा हेलीकॉप्टर इसे कहाँ लेके जा रहा है? ओ रिपेयर के लिए। चलो चलो ट्रैक्टर लेके चलो चलो इसे। बहुत बढ़िया। ओ नो देखो ये क्या हो गया है? ओ ये ट्रैक्टर खराब हो गया लगता है। देखो इसे टोइंग करके लेके जा रहा है। बहुत बढ़िया। चलो चलो इसे लेके जाओ। ओ नो देखो ये क्या हो गया? ओ ये एम्बुलेंस ने तो ऑटो रिक्शा को उड़ा दिया। ओ नो कैसे चलाते हो एम्बुलेंस वाले भाई साहब? चलो अब अपना एम्बुलेंस पीछे लो। चलो फूटो यहाँ से। चलो। ओ नो देखो इसका तो चाका ही नहीं है। चक्का ही गायब हो गया है। चलो इसे बनाने के लिए लेके जाएंगे। ओ चलो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ओ वाह ये क्या है? ओ ये तो जीप है। जीप पे रिक्शा वाले भाई साहब को कहाँ लेके जा रहा है? ओ इसका चाका टूट गया है। इसे बनाने लेके जा रहे हैं। चलो चलो बहुत बढ़िया लेके जाओ। चलो चलो। ओ वाह एरोप्लेन बहुत बढ़िया। ये कहाँ जा रहा है? देखो चलो चलो इसे उड़ाते हैं। ये देखो वाह कितना स्पीड उड़ रहा है। चलो चलो इसे उड़ने दो।